नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपना YouTube चैनल हिंदी पाठ्यक्रम में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोकसभा से संबंधित प्रश्न पर चर्चा करेंगे जो आपके सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। दोस्तों, इस वीडियो में मैंने लोकसभा से संबंधित 50 प्रश्न लिए हैं जो सभी पिछले परीक्षा में पूछे गए प्रश्न हैं। तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखें। आइए दोस्तों, वीडियो को हम शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, भारत में लोकसभा किसका प्रतिनिधित्व करता है? तो भारत में लोकसभा भारतीय जनता का प्रतिनिधित्व करता है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही उत्तर है। अगर हम लोकसभा की बात करें तो लोकसभा की संरचना जो है अनुच्छेद 81 में किया गया है। अनुच्छेद 81 में लोकसभा की संरचना किया गया है और लोकसभा जो है संसद का निचला सदन होता है, जिसे निम्न सदन भी कहा जाता है। लोकसभा संसद का निम्न सदन होता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में लोकसभा के गठन के संबंध में प्रावधान किया गया है? तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 81 और अनुच्छेद 331 में लोकसभा गठन के संबंध में प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद 81 में है लोकसभा के संरचना से संबंधित और अनुच्छेद 331 में है जो अभी वर्तमान सदस्य 545 है। वो 545 कहाँ से आते हैं, राज्य से कितने आते हैं, केंद्र शासित प्रदेश से कितने आते हैं और भारतीय राष्ट्रपति की जो चुनते हैं, इसके संबंध में जो है अनुच्छेद 331 है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, दोनों हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मूल संविधान में लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी निर्धारित की गई है? तो मूल संविधान में लोकसभा सदस्य की संख्या जो है 500 निर्धारित की गई है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। अगर हम इसका अधिकतम संख्या की बात करें तो लोकसभा की अधिकतम संख्या जो है बढ़कर 552 हो सकती है। ये भी अनुच्छेद 331 के तहत, अनुच्छेद 331 के तहत लोकसभा का अधिकतम संख्या जो बढ़ के 552 हो सकती है। अगला प्रश्न है, 31वें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी निर्धारित की गई थी? ये प्रश्न आरआरबी 2004 में पूछा गया प्रश्न है। तो 31वें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा का अधिकतम जो सदस्य है वो 545 जो है निर्धारित की गई है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही उत्तर है, जो वर्तमान में है। अगला प्रश्न है, लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? ये प्रश्न भी आरआरबी 2004 और पीसीएस 2005 में पूछा गया प्रश्न है कि लोकसभा का अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है। ये 552 हो सकती है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है कि बढ़कर ये 552 हो सकती है। वर्तमान में कितना है? 545 है। अगला प्रश्न है, वर्तमान में लोकसभा के कितने सदस्यों को राज्य की जनता सीधे निर्वाचित करती है? तो वर्तमान में लोकसभा के जो सदस्य है वो राज्य से सीधे तौर पर आते हैं 530। ऑप्शन नंबर डी आपका सही उत्तर है। 530 राज्य से चुन के आते हैं और केंद्र शासित प्रदेश से 13 चुनकर आते हैं और 2 सदस्य को भारतीय राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं। तो टोटल हो जाएगा 545 हो जाएगा वर्तमान में। अगला प्रश्न है, वर्तमान में संघ शासित क्षेत्रों की जनता लोकसभा में अपने कितने प्रतिनिधियों को निर्वाचित कर भेजती है? तो वर्तमान में जो संघ शासित क्षेत्र यानी केंद्र शासित क्षेत्र जो है उससे लोकसभा के जो सदस्य हैं 13 चुनकर आते हैं। ऑप्शन नंबर ए आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रपति आंग्ल भारतीय समुदाय के कितने प्रतिनिधियों को लोकसभा में मनोनीत करता है? तो राष्ट्रपति जो है एंग्लो इंडियन को जो मनोनीत करते हैं उसकी संख्या 2 है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। ये प्रश्न जो है आईएएस 1985, एसएससी 1999, आरआरबी 2013 में पूछा गया प्रश्न है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये आपके एग्जाम में आ भी सकते हैं कि राष्ट्रपति जो है आंग्ल भारतीय की जो समुदाय है उसको कितने जो सदस्य उसको मनोनीत करते हैं लोकसभा में, तो उसकी संख्या 2 है। अगला प्रश्न है कि वर्तमान लोकसभा में प्रत्येक राज्य के लिए राज्यों का आवंटन आधारित है। तो वो राज्यों का आवंटन किस पर आधारित है? ये प्रश्न जो है बीपीएससी 1995 और आईएएस 1998 में पूछा गया प्रश्न है। लोकसभा में राज्यों का जो स्थानों का आवंटन है वो 1971 के जनगणना पर आधारित है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है, लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों का सीमा निर्धारण पहली बार निम्नलिखित में से किस ईस्वी में किया गया था? ये प्रश्न जो है एसएससी 2002 में पूछा गया प्रश्न है कि लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्र का जो पहली बार मतलब कब किया गया था, तो ये किया गया था 1972 में। ऑप्शन नंबर 20 का सही उत्तर है। अगला प्रश्न है कि लोकसभा में राज्यवार सीटों का आवंटन 1971 की जनगणना के आधार पर किया गया था, आधारित है, ठीक है। तो यह निर्धारण किस वर्ष तक यथावत रहेगा? ये प्रश्न जो है बीपीएससी 2005 में पूछा गया है कि लोकसभा की जो राज्य की सीटों का आवंटन 1971 की जनगणना पर आधारित है, लेकिन ये कब तक रहेगा, किस ईस्वी तक रहेगा? ये 4 ऑप्शन दिया गया है। तो इसका प्रावधान जो है 2026 तक रहेगा। ऑप्शन नंबर 20 का सही उत्तर है। अगर हम बात करें ये कब हुआ था, तो 2001 में संसद द्वारा पारित 84वें संविधान संशोधन अनुच्छेद 82 के तहत 2026 तक यथावत रहेगा, ये दिया गया है। तो लोकसभा का जो सीटों का बंटवारा जो है 2001 में जो है संसद में जो है 84वें संविधान संशोधन और अनुच्छेद 82 के तहत 2026 तक जो है लोकसभा की सीट जो है नहीं बढ़ेगा, ये इतना तक स्थिर रहेगा। अगला प्रश्न है, लोकसभा के सभी निर्वाचन क्षेत्र निम्न में से किस प्रकार के होते हैं? तो लोकसभा के सभी निर्वाचन क्षेत्र जो है ये एकल सदस्य निर्वाचन क्षेत्र है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है, एकल क्षेत्र होते हैं। अगला प्रश्न है, लोकसभा के एक निर्वाचन क्षेत्र कम से कम कितनी जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करती है? ये जो है कितनी निर्वाचन क्षेत्र में कम से कम जनसंख्या जो है 7.5 लाख होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजातियों के प्रतिनिधियों के लिए लोकसभा में कितने सुरक्षित निर्वाचन क्षेत्रों की व्यवस्था की गई है? यानी अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों की जो संख्या है लोकसभा में जो सुरक्षित है उसकी संख्या 131 है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। लेकिन अगर अनुसूचित जाति की हम बात करें तो अनुसूचित जातियों की जो संख्या है एससी जिसे हम बोलते हैं वो उसका संख्या 84 है और अनुसूचित जनजाति यानी एसटी की संख्या 47 है। ये दोनों मिला के कुल 131 हो जाता है। अगला प्रश्न है, भारत में स्वतंत्रता के बाद प्रथम आम चुनाव कब संपन्न कराए गए थे? तो भारत में स्वतंत्रता के बाद प्रथम आम चुनाव जो है 1952 में कराए गए थे। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। ये प्रश्न जो है बीएसएससी 2014 में पूछा गया प्रश्न है। अगला प्रश्न है, लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक व्यक्ति की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? ये प्रश्न जो है बहुत महत्वपूर्ण है। ये देखिए बीपीएससी 2002, एसएससी 2002 और 2005 में पूछा गया है। आरआरबी का जो एएसएम और गुड्स गार्ड जो 2002 में पूछा गया, 2004 में पूछा गया और सीएम जो 2004 में पूछा गया प्रश्न है। इतना पूछा जा चुका है कि लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक व्यक्ति का न्यूनतम आयु 25 वर्ष होना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, कौन सा राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधित्व लोकसभा में भेजता है? इसके लिए 4 ऑप्शन दिया गया है। ये प्रश्न जो है बीपीएससी 1998 में पूछा गया है कि कौन सा राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधित्व लोकसभा में भेजता है? इसका उत्तर होगा डी यूपी, उत्तर प्रदेश। अगर हम उत्तर प्रदेश की लोकसभा की सीट की बात करें तो ये जो है 80 प्रतिनिधित्व को भेजता है। उसके बाद है पश्चिम बंगाल, इसकी संख्या जो है 42 है। इसके बाद है बिहार, इसकी संख्या जो है 40 है। और उसके बाद है मध्य प्रदेश जिसकी संख्या है 29 है इसकी संख्या। मध्य प्रदेश की संख्या 29 है। एक बार इसको रिपीट करते हैं। उत्तर प्रदेश का जो लोकसभा प्रतिनिधित्व जो भेजता है वो 80 है। उसके बाद है पश्चिम बंगाल जिसकी संख्या 42 है। उसके बाद है बिहार जिसकी संख्या 40 है और मध्य प्रदेश की संख्या 29 है।
अगला प्रश्न है, लोकसभा का सामान्यतः कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? यह आसान क्वेश्चन है। तो लोकसभा का कार्यकाल जो होता है 5 वर्ष का होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। उसके बाद है, आपातकाल के दौरान संसद लोकसभा का कार्यकाल एक बार में कितने समय के लिए बढ़ा सकती है? तो ये जो है आपातकाल के दौरान लोकसभा का कार्यकाल जो है 1 वर्ष के लिए बढ़ा सकती है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, किसी भी दशा में आपातकाल की उद्घोषणा प्रवृत्त न रहने के बाद उपर्युक्त अवधि कितने समय से आगे बढ़ाई नहीं जा सकती है? ये क्वेश्चन में बहुत बढ़िया है कि नहीं बढ़ाई जा सकती है। तो आपातकाल के दौरान जो है 6 माह से अधिक की अवधि नहीं बढ़ाई जा सकती है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है कि लोकसभा का कार्यकाल 5 वर्ष से अधिक किस अवस्था में बढ़ाया जा सकता है? ये बहुत बढ़िया प्रश्न है कि लोकसभा का कार्यकाल 5 वर्ष से अधिक किस अवस्था में बढ़ाया जा सकता है? ये जब राष्ट्रीय आपातकाल लागू हो। ऑप्शन नंबर बी, तब बढ़ाया जा सकता है जब राष्ट्रीय आपात लागू हो। उसके बाद अगला प्रश्न है, लोकसभा के किसी सदस्य की सदस्यता कितने दिनों तक लगातार अनुपस्थित रहने पर समाप्त हो जाएगी? तो लोकसभा के जो सदस्य है अगर लगातार 2 माह अनुपस्थित रहेंगे तो उसका जो सदस्यता समाप्त हो जाएगी। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। तो लोकसभा का सदस्य जो इसका सदस्य रद्द होता है वो अनुच्छेद 101 के 4 में इसका प्रावधान है। अगर कोई सदस्य 2 महीना यानी 60 दिन तक लगातार अनुपस्थित रहता है तो अनुच्छेद 101 के 4 के तहत उसका सदस्यता जो है समाप्त हो सकती है। अगला प्रश्न है, लोकसभा सदस्य अपना त्यागपत्र किसको देता है? तो लोकसभा सदस्य जो है अपना त्यागपत्र लोकसभा अध्यक्ष को देता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। हाँ, अगर हम बात करें कि लोकसभा जो है उपाध्यक्ष किसको त्यागपत्र देता है, तो लोकसभा के जो उपाध्यक्ष है वो अध्यक्ष को देता है। ये बहुत बढ़िया है, इसका शानदार ट्रिक है कि अध्यक्ष जो है उपाध्यक्ष को देता है त्यागपत्र और उपाध्यक्ष जो है अध्यक्ष को देता है। अगर हम राष्ट्रपति की बात करें तो राष्ट्रपति जो है उपराष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र देता है और उपराष्ट्रपति जो है राष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र देता है। अगर हम बात करें कि अगर राष्ट्रपति जो उपराष्ट्रपति को देगा, अगर उपराष्ट्रपति नहीं रहेगा तब किसे दिया जाएगा? तब सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को अपना जो है त्यागपत्र सौंप सकते हैं। अगला प्रश्न है, किस वर्ष से भूतपूर्व संसद सदस्यों के लिए पेंशन की व्यवस्था लागू की गई है? तो भूतपूर्व संसद का जो है पेंशन की व्यवस्था 1976 ईस्वी से लागू की गई है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, लोकसभा की बैठक की अंतिम तिथि तथा दूसरी बैठक की प्रथम तिथि के बीच कितने समय से अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए? तो अंतिम बैठक की अंतिम तिथि और दूसरी पहली बैठक की अंतिम तिथि और दूसरी बैठक की प्रथम तिथि के बीच का जो अंतर है वो 6 माह से अधिक नहीं होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, लोकसभा के कम से कम कितने सत्र बुलाए जा सकते हैं? तो ये प्रश्न जो है बीपीएससी 1998 में पूछा गया प्रश्न है कि लोकसभा में कम से कम कितने सत्र बुलाए जा सकते हैं? तो ये है वर्ष में 2 बार। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति लोकसभा को कार्यकाल पूरा करने के पूर्व भंग कर सकता है। यानी राष्ट्रपति के पास इतना पावर होता है कि लोकसभा जो है लोकसभा पूरा करने से पूर्व ही भंग कर सकता है। ये आरआरबी 2005 में पूछा गया प्रश्न है। तो ये जो है प्रधानमंत्री की सलाह पर जो है भंग कर सकता है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, लोकसभा को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व भी भंग किया जा सकता है। तो लोकसभा को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व भी भंग कर सकता है। ये प्रश्न जो है बीपीएससी 1995 और 98 में पूछा गया प्रश्न है। ये जो है राष्ट्रपति द्वारा मंत्रिपरिषद की सलाह पर भंग किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। ये ऊपर वाला भी प्रश्न इसी तरह का है।
ये प्रधानमंत्री की सलाह पर भी भंग कर सकता है और राष्ट्रपति द्वारा मंत्रिपरिषद की सलाह पर भी, यानी कि दोनों स्थिति में राष्ट्रपति ही भंग कर सकता है। लेकिन अगर ये दोनों अलग अलग ऑप्शन है, ये दोनों प्रश्न को जो ध्यान से देखना है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे लोकसभा का अभिरक्षक कहा जाता है? तो लोकसभा का जो अभिरक्षक होता है वो लोकसभा अध्यक्ष होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, लोकसभा के अध्यक्ष को कौन चुनता है? तो लोकसभा के अध्यक्ष को लोकसभा के सदस्य चुनते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। अगर लोकसभा अध्यक्ष के चुनने की बात है तो ये अनुच्छेद 93 में इसका प्रावधान है। अनुच्छेद 93 के तहत लोकसभा के अध्यक्ष चुना जाता है। अगला प्रश्न है, अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष जिसे प्रोटेम स्पीकर कहते हैं को कौन नियुक्त करता है? तो अस्थायी लोकसभा के अध्यक्ष को राष्ट्रपति नियुक्त करते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, लोकसभा का नेता कौन होता है? ये प्रश्न जो बीपीएससी 1995 में पूछा गया प्रश्न है कि लोकसभा का नेता कौन होता है। तो लोकसभा का नेता जो है प्रधानमंत्री होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही होता है। अगर हम वर्तमान लोकसभा के अध्यक्ष की बात करें तो वर्तमान लोकसभा अध्यक्ष जो है ओम बिरला है। वर्तमान लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला है और ये जो है 17वीं लोकसभा के अध्यक्ष है। ओम बिरला जो है 17वीं लोकसभा के अध्यक्ष हैं। अगला प्रश्न है, लोकसभा या विधानसभा के निर्वाचन में एक उम्मीदवार अपनी जमानत की राशि खो देगा अगर उसे कुल वैध मतों का कितना मत प्राप्त नहीं होगा। ये क्वेश्चन बीएसएससी 2015 में पूछा गया है कि लोकसभा विधानसभा में कोई लड़ रहा उम्मीदवार को कितना मत उसे ज़रूरत है, जितना कुल आएगा उसके कितना भाग उसको कम से कम आना चाहिए। ये जो है 1/6 यानी 1/6 से कम मत अगर प्राप्त होगा तो वो अपना राशि खो देगा। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, कोई वित्तीय बिल कब प्रस्तावित हो सकता है? कोई वित्तीय बिल प्रस्तावित हो सकता है। ये प्रश्न जो है बीपीएससी 1994 और एमपीएससी जो है 2010 में पूछा गया प्रश्न है। ये प्रश्न जो है बहुत इंपॉर्टेंट है कि कोई वित्तीय बिल प्रस्तावित हो सकता है कब? ये जो है केवल लोकसभा में प्रस्तावित हो सकता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है कि किस लोकसभा में निर्वाचित महिला सांसदों की संख्या सबसे कम थी? ये बहुत बढ़िया प्रश्न है कि किस लोकसभा में, तो इसका आंसर होगा 6ठी लोकसभा। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। अगर हम 6ठी लोकसभा की बात करें तो 6वीं लोकसभा के जो अध्यक्ष थे वो नीलम संजीव रेड्डी थे। 6ठी जो लोकसभा के अध्यक्ष थे नीलम संजीव रेड्डी। अगला प्रश्न है, किस लोकसभा में निर्वाचित महिला सांसदों की संख्या सबसे अधिक रही? तो सबसे कम थी 6वीं और सबसे अधिक जो है ये 16वीं लोकसभा थी, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। अगर हम 16वीं लोकसभा अध्यक्ष की बात करें तो 16वीं लोकसभा अध्यक्ष जो है सुमित्रा महाजन थे। 16वीं लोकसभा अध्यक्ष सुमित्रा महाजन है। और अगला प्रश्न है, लोकसभा में मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास का प्रस्ताव लाने हेतु न्यूनतम सदस्य संख्या कितनी होनी चाहिए? ये यूपीपीसीएस 2015 में पूछा गया प्रश्न है कि लोकसभा में मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव जो लाने हेतु न्यूनतम सदस्य संख्या कितनी होनी चाहिए? इसकी संख्या 50 होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, प्रथम लोकसभा की पहली बैठक कब हुई थी? तो प्रथम लोकसभा की पहली बैठक 13 मई 1952 को हुई थी। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। अगर हम प्रथम लोकसभा के जो अध्यक्ष की बात करें, प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष है जीवी मावलंकर। जीवी मीन्स होता है गणेश वासुदेव मावलंकर। प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष थे गणेश वासुदेव मावलंकर और प्रथम लोकसभा के उपाध्यक्ष थे अनंत श्यानम अयंगर। प्रथम लोकसभा के उपाध्यक्ष थे अनंत श्यानम अयंगर और प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष थे जीवी मावलंकर। अगला प्रश्न है,
भारतीय संविधान के अनुसार संविधान संशोधन विधेयक संसद के किस सदन में पारित होता है? ये प्रश्न जो आरआरबी 2018 में पूछा गया है कि भारतीय संविधान के अनुसार संविधान संशोधन विधेयक संसद के किस सदन में पारित होता है? ये दोनों ऊपरी और निचले सदन में अलग से पारित होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति की अनुशंसा पर लोकसभा को भंग कर सकते हैं। ये प्रश्न CGPCS 2003 में पूछा गया प्रश्न है। भारत के राष्ट्रपति डैश के अनुशंसा पर लोकसभा को भंग कर सकता है, तो ये जो है चुनाव आयोग के अनुशंसा पर भंग कर सकता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, शून्यकाल क्या है? ये प्रश्न जो है आरआरबी 2009 में पूछा गया है। बहुत बढ़िया प्रश्न है कि शून्यकाल क्या है। शून्यकाल जब सदन में अति महत्वपूर्ण मामले पर विचार होता है तो उसे हम शून्यकाल कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है कि भारत में शून्यकाल कब शुरू की गई थी? ये प्रश्न BSSC 2018 में पूछा गया है कि भारत में शून्यकाल कब शुरू की गई थी? तो ये 1962 में शुरू की गई थी। इसका ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है। अगला प्रश्न है कि एक दल लोकसभा में विपक्षी दल होने का दावा करता है, तो इसके पास न्यूनतम कितने सदस्य लोकसभा में होनी चाहिए? ये प्रश्न BSSC 2015 में पूछा गया। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि एक दल के पास जो विपक्षी दल जो होता है उसके पास कितना संसद होना अनिवार्य है? इसकी संख्या 55 है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, लोकसभा में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित स्थानों की संख्या कितनी है? ये अंतिम प्रश्न है। ये MPPSC 2018 में पूछा गया प्रश्न है। लोकसभा में अनुसूचित जाति के लिए कितनी इसकी संख्या है? इसकी संख्या 84 है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। अगर अनुसूचित जनजाति की बात करें तो उसकी संख्या 47 है। तो दोस्तों आज यहीं तक। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिएगा, लेकिन शेयर करना नहीं भूलिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और नए तत्वों के साथ। आप लोग गणतंत्र दिवस में बढ़िया से रहिए, अपना ख्याल रखिए।